यार एक काम करो, इन्हें भी 2 आइसक्रीम दे ही दो। एसी वाली दे दे। अपने साथ साथ औरों को भी आइसक्रीम खिलाओ। गुड मॉर्निंग दोस्तों। नजले जुखाम ने ऐसी तैसी कर दी है बुरी तरह से, और 2 दिन हो गए नजला जुखाम में। तो अचानक से मेरे माइंड ने एकदम से काम करा कि यार नजला जुखाम हो चुका है तो क्यों ना अपनी ख्वाहिशें पूरी करी जाएं जो दबी रहती हैं दिल के अंदर, जैसे कोल्ड ड्रिंक पीना और आइसक्रीम खाना और ठंडी ठंडी चीज़ें खाना। क्योंकि मैं मोस्टली बचता हूँ इन चीज़ों से कि नज़ला जुखाम ना हो जाए। मैं खाता नहीं हूँ, पूरे साल नहीं खाता। और लेकिन जब नज़ला जुखाम हो जाता, जब हो ही गया नज़ला जुखाम, तो क्यों छोड़ूँ इन सब चीज़ों को। तो आज मेरी प्लान है माहिरा को, अल्फिशा को, क्योंकि सबसे पहले हमारे घर में माहिरा को जुखाम हुआ था जब मेरठ से आई थी, फीवर हुआ था। फिर अल्फिशा को हुआ और अब मुझे हो गया, यानी इनसे लगाया मुझे। तो अब हमने डिसाइड करा है आज, हमने क्या, मैंने डिसाइड किया, ये तो खुश हो गई सुन के, हाँ आइसक्रीम खाने को मिलेगी। तो आज हम मार्केट जाएंगे, आइसक्रीम खाएंगे भर भर के, कोल्ड ड्रिंक पियेंगे, वो सब चीज़ें करेंगे जिससे नज़ला जुखाम होता है। क्योंकि जब हो ही चुकी कोई चीज़ तो क्यों रुके खाने से। तो सॉरी दोस्तों, जो पिछले वर्ड्स मैंने बोले हैं उनको भूल जाओ। नज़ला जुखाम बोलने पे मेरी वाइफ नाराज़ हो रही है। वो बोल रही है कि आप जुखाम ही बोल दो, आप कोल्ड ही बोल दो, आप खांसी हो रही तो कफ ही बोल दो। मैं इंग्लिश जानता नहीं हूँ, लेकिन अब मैं इंग्लिश बोल ही देता हूँ। भाई देखो, ऐसा है, मुझे हो रहा है कोल्ड, कफ भी हो रही है, फीवर भी हो रहा है, सिर में दर्द होता है कभी कभी, यानी हेडेक भी हो रहा है मुझे। तो अब मैं कोई चीज़ छोड़ूंगा नहीं, सब चीज़ खाऊंगा और हिम क्रीम भी खाऊंगा। ये मैं इंग्लिश में बोलते हैं आइसक्रीम, हिंदी में बोलते हैं हिम क्रीम। तो अब मैं हिम क्रीम भी खाऊंगा। ये हिम क्रीम नहीं, हिम क्रीम तो मिक्स वर्ड हो गया। हिम मीन्स तो आइसी हो गया, और क्रीम को क्या बोलेंगे हिंदी में, क्या बोलेंगे भाई? क्रीमी बोलते हैं। नहीं, क्रीम तो इंग्लिश वर्ड है। मक्खन, मक्खन, मक्खन सही है गलत है आप बताना। हिम मक्खन खाऊंगा मैं, या मलाई, हिम मलाई खाऊंगा मैं, ये भी बोल सकते हैं। यार जो भी है, खानी है आइसक्रीम। सही बात तो यह है, ज़्यादा हिंदी भी नहीं जानता मैं, ना ज़्यादा इंग्लिश जानता, अपनी देसी लैंग्वेज पूरी जानता हूँ। कसूता मजा आना, आज तो जम के खाएंगे भाई। ये देख रहे हो मेरी, आप वैसे आंखों में मेरे दर्द है बहुत ज़्यादा। आपको लग रहा होगा कि मैंने मुंह नहीं धोया, लेकिन सच बात ये है कि मैंने मुंह धोया ही नहीं है। क्योंकि जब आंखों में दर्द हो रहा है, आंखें वैसी मिची मिची लग रही हैं, मुंह धोऊंगा फिर भी ऐसे रहना है, तो क्यों धोऊं मुंह? पहले नाश्ता कर लेता हूँ, उसके बाद मुंह धोऊंगा, फिर नाश्ता करने के सब पहले मुंह धोते उसके बाद नाश्ता। मेरे साथ सीन क्या है कि मैं सबसे पहले नाश्ता करता हूँ, उसके बाद जो है दांत मांजता हूँ और फिर मुंह धोता हूँ। ये सब उल्टा होता है। अदरक वाली चाय हो और अंडा ब्रेड हो, सुबह का अपना बढ़िया स्टार्ट हो जाता है। तो सबसे पहले तो देखते हैं भैया कैसा बनाया है ऑमलेट। सही है। अभी अल्फिशा कैमरे के अंदर देख के बोल रही है कि इसका फेस तो काला आ रहा है और मेरा गोरा आ रहा है, ऐसे कैसे? तो मतलब इतनी पॉजिटिव है कैमरे को लेके हद से ज़्यादा। अब तुम ये खुद देखो यार, मैंने ब्लैक कलर की जो है टी शर्ट पहनी हुई है, ब्लैक बाल है, ब्लैक दाढ़ी है, तो उसके अंदर से जो स्किन का कलर है वो तो इनके मुकाबले में गोरा ही निकलेगा ना। तो इसको लेके भी इतनी पॉजिटिव है कि यार तुम्हारा रंग तो आ रहा है एकदम गोरा और मेरा काला आ रहा है, तो भाई इससे क्या फर्क पड़ जाएगा। सही बताऊं तो मज़ा आ गया नाश्ते में। सिर में दर्द था, गला भी ख़राब था, लेकिन फिर भी नाश्ता करने में मज़ा आ गया। उसका एक रीज़न ये भी कि माहिरा सो रही है, वरना वो इतनी उधम उतारू बच्ची है कि वो सही से नाश्ता भी नहीं करने देती, इवन बनाने भी नहीं देती है। तो एक ये प्लस पॉइंट हमारे लिए आज हो गया कि माहिरा सो रही है। ये देखो जी, माहिरा भी उठ गई है, और उठते ही सबसे पहले जी मुझे बाहर जाना है। हैं, बाहर चलना है? हाँ, बाहर जाना है। और अरे वाह, माहिरा ने देखो भाई रेड कपड़े पहन रखे हैं, इतना प्यारा सा लग रहा है माहिरा, सुंदर देखो, पूरी ड्रेस रेड है इसकी माहिरा की, और पापा की ब्लैक है। हाँ, कहाँ चले? बाहर चले? अच्छा चलो चलते हैं।
कि इसकी साइकिल भी मैं साथ लेके जाऊं, यानी इसको गोद में लेके चलूं और साथ में साइकिल भी पैदल लेके चलूं इसकी। हाँ मायरा, आप इस साइकिल पे बैठ जाओ ना। बैठ जाओ आप साइकिल पे। हाँ बैठ जाओ, बैठ जाओ। कहाँ चलना है ये बताओ मायरा? बाहर जाना है? चलो ठीक है। भैया मायरा की सवारी निकल गई है। मच्छर मारो पकड़ के मच्छर को, ससुरे को। हाँ लठ बजा दो मच्छर के, जिंदा नहीं बचना चाहिए एक भी मच्छर। भाई ऊपर से किसकी आवाज़ आ रही है? ये देखो मम्मी ऊपर से चिल्ला रही हैं। हाँ दिलों का शूटर है माहिरा का स्कूटर है। माहिरा ने मेरी रेल बना दी, 6 चक्कर ले चुकी है सोसाइटी के, लेकिन अभी भी कह रही है और पा दो इसको, क्योंकि इसके तो मज़े आ रहे हैं तो आराम से बैठी हुई है। जो चलाता है उसी को पता है। माहिरा पूरे 10 चक्कर हो चुके हैं, अब घर चलते हैं। रेल बना दी माहिरा ने, 11वां चक्कर चल रहा है इसका, लेकिन फिर भी ये कह रही कि और चलाओ। थके नहीं हो माहिरा भी आप? हैं नहीं? और चलानी पड़ेगी गाड़ी। ये अपनी गाड़ी जो है दादी को दे दो। देखो दादी मांग रही है, दादी को दे दो। नहीं? अच्छा अच्छा आप ही चलाओगे इसको? अच्छा वो तो हाँ वो तो काऊ है, काऊ। माहिरा हाँ आप अपना स्कूटर दादी को दे दो, दादी को दे दो स्कूटर अपना। नहीं नहीं थोड़ी देर दादी चला लेंगी ना स्कूटर। ये चलती है? हाँ नहीं? अच्छा अच्छा चलो। टोटल राउंड हो गए हैं 16, लेकिन माहिरा बिल्कुल नहीं मान रही है, क्योंकि ये तो बैठी हुई है आराम से, इसके तो मजे आ रहे हैं। लेकिन जो इसको धकेल रहा है उससे पूछो ना। माहिरा अब घर चलते हैं भाई। हाँ आधा घंटा हो गया तुम्हें यहाँ नीचे। माहिरा पहली लड़की है जो साइकिल के अंदर भी थक गई है। पापा साइकिल धकेल रहे हैं और ये आराम से बैठी थी, फिर भी माहिरा थक गई है। अब कह रही है गोद में ले लो। चलो अब घर चल रहे हैं भाई। हाँ चलो, हाँ हाँ घर चलते हैं। नहीं तो कहाँ जाओगे ये बताओ ना। अच्छा फ्लावर चाहिए? चलो भाई फ्लावर भी दिला देते हैं। ये देखो कितने प्यारे लग रहे हैं, इतने सुंदर सुंदर फ्लावर्स हैं आपकी सोसाइटी में। हाँ तोड़ते नहीं है बेटे ने? छोटा। अच्छा छोटा सा, चलो छोटा सा दे देते हैं भाई। माहिरा को हम समझाते हैं कि भाई फ्लावर नहीं तोड़ने चाहिए, लेकिन आप बोल रही है छोटा सा दे ही दो, तो इसको मैंने छोटा सा लेके दे दिया है। चलें भाई घर पे? हाँ चलो घर चलते हैं अब। माहिरा आपके लिए लाई है फ्लावर। हाँ माहिरा रोज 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 लाती है आपके लिए। ये रोज तो बड़ा प्यारा है। चलो भाई माहिरा थैंक यू। लाओ किसी दो आप। चलो मम्मी गोद में चले जाओ आप। लोग सॉफ्ट भी कर रही है। आज हमने लंच में बनाई है पाव भाजी, और पाव भाजी बन चुकी है, लेकिन हमारे पास खाने के लिए पाव नहीं है। तो पहले मैं चला जाता हूँ मार्केट से जाके बढ़िया वाले पाव ले आता हूँ भाई। आप पाव खाओगे? हैं? हाँ पाव खाओगे? मैं उन वाले पाव की बात नहीं कर रहा बेटा, हाँ मैं पाव की बात कर रहा हूँ। हाँ आपने सबको हेलो बोला? हेलो तो बोल दो आप सबको, बोलो हाय, बोलो हाँ हाय। कैसे हो भाई सच बात तो ये है, अगर बढ़िया और शानदार पाव आपको खाने को मिल जाए सुबह शाम, तो आपकी जिंदगी ऐसी सफल हो जाती है, फिर कोई तमन्ना बाकी नहीं रहती। तो चल के सबसे पहले शानदार पाव लाते हैं और फिर उसको भाजी के साथ खाते हैं। पाव और भाजी जब दोनों एक साथ मिल जाते हैं तो उसको बोलते हैं पाव भाजी। तो जरूर ट्राई करना, बहुत शानदार होती है। अब इससे ज्यादा क्या बोलूं मैं। मार्केट तो आ गए हैं, अब हमारा जो प्लान है सबसे पहले लेते हैं पाव, और पाव के साथ आइसक्रीम भी लेंगे, क्योंकि जब बीमार हो ही गए हैं तो क्यों ना इस बीमारी का पूरा फायदा उठाया जाए। 2 बंदे हैं, एक ही पाव में काम हो जाएगा। भाई आइसक्रीम दे दे मुझे 2। यार एक काम करो, इन्हें भी 2 आइसक्रीम दे ही दो। कैसी वाली दे दे।
अपने साथ साथ औरों को भी आइसक्रीम खिलाओ। पपीते आइसक्रीम रख देते हैं फ्रिज में। सबसे पहले मजा लेते हैं पाव भाजी का। मायरा को गुस्सा आ रहा है क्योंकि मायरा को मैं आइसक्रीम नहीं दे रहा हूँ, क्योंकि मायरा का जुकाम ठीक हो गया, मेरा जुकाम अभी ठीक नहीं हुआ ना मेरी वाइफ का। तो हम दोनों तो जम के आइसक्रीम खाने वाले हैं, लेकिन पहले हम खाएंगे पाव भाजी, और पाव भाजी खाने के बाद तब आइसक्रीम का मजा लेंगे हम लोग। आइसक्रीम लो। अच्छा अभी दे रहे हैं, रुक जाओ आप। पहले पाव भाजी खा लेते हैं। मैं इसलिए तीसरी आइसक्रीम इसलिए लाया कि माहिरा को थोड़ा बहुत इसमें चखा देंगे, लेकिन जिस तरह से इसकी एक्टिविटी हो रही है ऐसा लग रहा है पूरी आइसक्रीम खा लेगी। देर में देर। क्या करोगे इस आइसक्रीम का आप माहिरा? पूरी खा भी लोगे आप इसे? नहीं खोलो, मम्मी को दे दो, मम्मी खोल के देंगी। माहिरा ये हालत क्या कर रही हो तुम आइसक्रीम की? आइसक्रीम बेटा ही निकल के गिर जाएगी सब। चलो हाँ मम्मी खिलाएगी आपको। लेता हूँ पाव भाजी का सेवन। मेरी प्लेट हो गई है तैयार, मैं लेता हूँ फुल मजा इसका। तो माहिरा आप भी खाओगे पाव भाजी? चलो आपके लिए हाँ आपको पाव भाजी खिलाते हैं, अच्छी वाली मिक्स कर देते हैं इसको अच्छे से, है ना। और लो खा के बताओ भाई कैसी लगी आपको गर्मा गर्म पाव भाजी। फूक मार देता हूँ। लो लो हाँ खाओ। कैसा है? ठंडा है बेटा, गर्म कोई है? इधर पानी, मम्मी के पास चले जाओ पानी पीने। मायरा ठंडी करके दिए तो भी बोल रही गर्म लग रही है। चलो कोई नहीं। जबरदस्त पाव भाजी है भाई, मजा आ गया। गौर से देखिए दोस्तों इस बच्ची को, इसको मिर्चें लगती हैं तो भी पानी पीती है, ठंड लगती है तो भी पानी पीती है। अब इसको आइसक्रीम में ठंड लग रही है तो भी ये पानी पी रही है, ये देखो। अब लेंगे ठंडी ठंडी आइसक्रीम का फुल लुत्फ। इस आइसक्रीम का अपना एक अलग ही मजा है। ये मेरी फेवरेट आइसक्रीम है कसाटा, तो इसलिए स्पेशली मैं लाया इसको। रुको माहिरा रुको तो सही। लो भाई क्या चाहिए आपको? काजू बादाम निकाल लो भाई, निकाल लो। रुको ये तो रहे काजू बादाम आपकी बाउल में। लो ये रहा। हाँ। अब वो वाली खा लो अपने वाली। बेटा तुम सारी बर्बाद कर रही हो। लाए थे इसलिए आइसक्रीम की तसल्ली से बैठ के खाएंगे, लेकिन माहिरा ने सारा मजा किरकिरा कर दिया है। आप अपनी वाली खा लो। आज लंच का फुल मजा आ गया। अब आइसक्रीम खा के मैं तो 2-3 घंटे की नींद लेने वाला हूँ। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करें, और सपोर्ट के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, जिससे कि आपको इस तरह की मसालेदार वीडियो मिलती रहे।